दोस्तों नमस्कार, हरिओम, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। सुबह का टाइम है। भैया हमारे पास गाड़ी बनवाने आए हैं। गाड़ी बाद में बनाएंगे, पहले भैया को आपको दिखाते हैं और भैया से आपसे बात कराते हैं कि गाड़ी में प्रॉब्लम क्या है। राम राम भाइयों। और सब कैसे हो? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो ये चाचा के पास मैं गाड़ी बनवाने लाया हूँ, तो इसमें जो है ना चैन की दिक्कत आ गई है। तो अभी सर्विस करवाया था चाचा के यहाँ गाड़ी। काम बहुत बढ़िया करते हैं, नंबर एक का। अगर जिस भाई को भी गाड़ी सर्विस करवाना हो, अगर बढ़िया काम करवाना हो, तो यहाँ पे आ जाइए। देख लीजिए, कृष्णा ऑटो रिपेयरिंग सेंटर। यहाँ पे आ बनवाओगे तभी पता चलेगा कि हाँ, कैसे काम करते हैं कैसे नहीं। अगर नहीं बनवाओगे तो पता थोड़ी चलेगा। और जो भी वीडियो को देख रहा है भाइयों, वीडियो को लाइक और फॉलो और शेयर जरूर कर देना। शेयर करोगे, इससे क्या है, आपका भी एंगेजमेंट बढ़ता है। तो धन्यवाद भाइयों। राम राम। ठीक भैया, जैसा कि भैया की गाड़ी आई है अब आपको हम खोल के दिखाते हैं इसमें कमी क्या है। जैसा कि आपको दिखाएं दोस्तों, गाड़ी बता रहे भैया चैन से आवाज आ रही थी, इनका हम चैन कवर खोलते हैं। खोला नहीं, खोल के देखते हैं कि इसमें परेशानी आई है, कहाँ से आ रही है, क्यों आ रही है। और जैसा कि आपको दिखाएं दोस्तों, ये भैया का चैन लॉक है और चैन लॉक इनका खुल चुका है। अच्छा हुआ समय से दिखाई दिए, नहीं तो पता लगता है कि इसका चैन लॉक टूट जाता है। बहुत अच्छे समय दिखाई दिए। भैया का दूसरा चैन लॉक लगाएंगे, लगाने के बाद तैयार करके फिर आपको दिखाते हैं। दोस्तों जैसा कि आपको दिखाएं, ये चैन लॉक इनका भैया का ये बगल में जैसा कि आपको दिखाई दी काफी कटा हुआ है। तो कटा होने की वजह से ये डिस्टर्ब कर रहा था। अब ये हमारे पास नया चैन लॉक है, हीरो का ओरिजिनल। ठीक, अब इसको हम चल रहे हैं लगाने भैया की गाड़ी में और लगा के तैयार करते हैं। फिर भैया से पूछते हैं गाड़ी सही हुई कि नहीं हुई। जैसा कि आपको दिखाएं दोस्तों, ये देख लीजिए इसका चैन लॉक जो है हमने नया लगा दिया है। ठीक, पूरा है, फिटिंग कर दिया है बढ़िया। अब इसका चैन को और बांधते हैं, फिर चला के भैया से पूछते हैं सही हुई कि नहीं। दोस्तों जैसा कि दिखाएं, एक कस्टमर गाड़ी चला के आ रहे हैं जिनका हमने चैन लॉक लगाया। अब आ जाए तो भैया से पूछते हैं कि गाड़ी सही हुई कि नहीं हुई। भैया सही हुई कि नहीं हुई है, ये गाड़ी घुमा रहे हैं भैया। भैया से पूछते हैं कि सही हुई कि नहीं हुई। ठीक, गाड़ी खड़ी करके आ रहे एकदम सही हैं। से चल। दोस्तों जैसा कि आपको दिखाएं, भैया आ चुके हैं गाड़ी चला के। अब भैया से पूछते हैं गाड़ी सही हुई कि नहीं हुई। गाड़ी भाई सही हो गई, एकदम सही। आवाज बिल्कुल भी नहीं आ रही है। तो जिस भाई को भी काम करवाना हो, यहाँ पे एक बार जरूर आके दिखाओ। इधर दिखाओ, कृष्णा ऑटो रिपेयरिंग सेंटर। यहाँ पे एक बार आके जरूर दिखाए भाई। यहाँ काम जहाँ पहले करवाया था वो काम किए थे सही, किए यहाँ पे काम करवाए, काम सही किए। आपका धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे पास आए, सेवा का मौका दिए, काम करके आपको हमें संतुष्टि मिली। धन्यवाद, थैंक यू, शुक्रिया। दोस्तों फॉलो जरूर करें।